राष्ट्र कवि गुप्त जी ने साकेत महाकाव्य के सप्तम सर्ग में जिस प्रसंग की चर्चा की है वह यह है कि भरत एवं शत्रुघ्न को राजा दशरथ के प्राण त्यागने के पश्चात विशेष दूत द्वारा उनके ननिहाल से बुलाया जाता है। दोनों भाई साकेत लौट रहे हैं, किंतु ज्यों-ज्यों वे नगर के निकट पहुंचते हैं तो किसी अमंगल की आशंका से बेचैन हो उठते हैं। महल में आकर उनके भिन्न भिन्न प्रश्नों एवं जिज्ञासाओं का शमन कैकेयी ही करती है, जिसे कवि ने अपनी काव्यात्मक शैली में वर्णित किया है। अपनी माता कैकेयी की सफाई सुनकर भरत पर वज्र प्रहार होता है। अपने अंतर का संपूर्ण आक्रोश एवं क्षोभ माता कैकेयी पर व्यक्त करके भी उन्हें शांति नहीं मिलती। वे आत्मग्लानि से स्वयं को दंड का भागी स्वीकार करते हैं, जबकि माता कौशल्या उन्हें निर्दोष मानती हैं। भरत शोक विह्वल होने के कारण अपनी चेतना खो देते हैं। ऐसे समय पर गुरु वशिष्ठ का प्रवेश होता है और वे सबको धैर्य बनाने का प्रयास करते हैं। इस शोक संतप्त रात्रि के बाद अगले दिन राजा दशरथ के पार्थिव शरीर का दाह संस्कार संपन्न होता है। ऐसे मार्मिक प्रसंगों को कवि ने करुणापूरित शैली में अभिव्यक्त किया है। तो आइए सुने सप्तम सर्ग का शोक विह्वल प्रसंग। स्वप्न किसका देखकर सविलास, कर रही है कवि कला कलहास, और प्रतिमा भेंट किसकी भास, भर रही है वह करुण निःश्वास। छिन्न भी है भिन्न भी है हाय, क्यों न रोवे लेखनी निरुपाय, क्यों न भर आंसू बहावे नित्य, सींच करुणे सरस रख साहित्य। जान कर क्या शून्य निज साकेत, लौट आए राम अनुज समेत, या उन्हीं के अन्य रूप अनन्य, ये भरत शत्रुघ्न दोनों धन्य। क्यों हुए हैं ये उदास अशांत, शीघ्र यात्रा ने किया है क्लांत, या शशि में ज्यों मही की म्लानी, दूर भी बिंबित हुई गृह ग्लानि। सूत रथ की गति करो कुछ मंद, अश्व अपने से चले स्वछंद, अनुज देखो आ गया साकेत। दीखते हैं उच्च राज निकेत, काम में करबुर केतु भूषित अट्ट, गगन में ज्यों सांध्य घन संघट्ट, अवनी पुण्याकृष्ट लोक ललाम, मौन खिंच आया यथा सुरधाम। किंतु करते हाय आज प्रवेश, कांपता है क्यों हृदय सविशेष, जान पड़ता है न जाकर आप, मैं खिंचा जाता खिंचे ज्यों चाप। जब उमड़ना चाहिए आह्लाद, हो रहा क्यों मुझे अवसाद, निकट ज्यों ज्यों आ रहा है गेह, सिहरती है क्यों न जाने देह। बंधु दोनों ओर दो तुम ध्यान, आ गए ये बाह्य नगरोद्यान। हो रही है संध्या अभी उपलब्ध, किंतु मानो अर्धनिशी निस्तब्ध। नागरिक गणगोष्ठियों से हीन, आज उपवन है विजन में लीन। वृक्ष मानो व्यर्थ बाट निहार, झाँप उठे झीम झुक थक हार। कर रही सरयू जिसे कुछ रुद्ध, बह रही है वायु धारा शुद्ध। पर किसे है आज किसकी चाह, भर रही है यह आप ठंडी आह। जा रहा है व्यर्थ सुरभि समीर, हैं पड़े हद से सरों के तीर। देखकर ये रिक्त क्रीड़ा क्षेत्र, हैं भरे आते उमड़ कर नेत्र। याद है घुड़दौड़ का वह खेल, हंस मुझे जब हाथ से कुछ ठेल। है उड़ा कर उछल आप समक्ष, प्रथम लक्ष्मण ने धरा ध्वज लक्ष्य। दीख पड़ते हैं न सादी आज, गज न लाते हैं निषादी आज। फिर रही गायें रंभाती दूर, भागते हैं सुलथ शिखंड मयूर। पार्श्व से यह खिसकती सी आप, जा रही सरयू बही चुपचाप। चल रही नावें न उसमें तैर, लोग करते हैं न तट पर सैर। कुछ न कुछ विघटित हुआ विभ्राट, विप्र पंक्ति विहीन है सब घाट। क्या हुआ संध्यार्घ का वह ठाठ, सुन नहीं पड़ता कहीं श्रुति पाठ। ये तरणी अपने अतुल कुलमूल, सुरस देते हैं जिन्हें युगकूल। उदित थे जिस लालिमा के संग, अस्त भी हैं रख वही रस रंग।
आएंगे फिर ये इसी विध कल्ले, जन्म जीवन का यही साफल्य। नमन तुमको देव निज कुल केतु, तुम तपो चिरकाल इस भव हेतु। मानते हैं अनुज अपने ज्येष्ठ, मुक्ति से आवागमन यह श्रेष्ठ। धड़कता है किंतु मेरा चित्त, भटकता है भावना का पित्त। निकट हो दिन रात संधि सहर्ष, किंतु जचता है मुझे संघर्ष। दिखता है अंधकार समीप, भीत मत हो आर्य हैं कुलदीप। तब कहा शत्रुघ्न ने भर आह, था कहाँ मेरा विचार प्रवाह। घर पहुंचकर कल्पना के साथ, हो रहा था मैं सहर्ष सनाथ। पूछते थे कुशल मानो तात, प्रेम पूर्वक भेंटते थे भ्रात। बढ़ रहा था जननियों का मोद, हंस रही थी भाभियां सविनोद। कह यहाँ के वृत्त सहचर बाल, पूछते थे सब वहाँ के हाल। प्राप्त मातुल से हुए जो द्रव्य, था अमात्यों को वही सब श्रव्य। सब हमें नव हम सभी को नव्य, हो रहे थे ज्ञात कितने भव्य। वेश भाषा भंगियों पर हास्य, कर रहे थे सरस सबके आस्य। हम अतिथि से थे स्वगृह में आज, सम्मिलित था क्या अपूर्व समाज। हो रहा था हर्ष उत्सव गान, और सबका संग भोजन पान। पर निरख अब दृश्य ये विपरीत, हो उठा हूँ आर्य मैं अति भीत। जान पड़ता है पिता सविशेष, रुग्ण होकर पा रहे हैं क्लेश। रुग्ण ही होता हे भगवान, भरत सिहरे सफर वारी समान। ली उन्होंने एक लंबी सांस, हृदय में मानो गड़ी हो घास। सूत तुम खींचे रहो कुछ रास, कर चुके हैं अश्व अति आयास। या कि ढीली छोड़ दो हा अंत, हो किसी विधि इस अगति का अंत। जब चले थे तुम यहाँ से दूत, तब पिता क्या थे अधिक अभिभूत। पहुँच ही अब तो गए हम लोग, ठीक कह दो था उन्हें क्या रोग। दूत बोला उत्तरीय समेट, कर सका था मैं न प्रभु से भेंट। आप आगे आ रहा जो वीर, आप हों उसके लिए न अधीर। प्राप्त इतने में हुआ पुरद्वार, प्रहरियों का मौन विनयाचार। देखकर उनका गंभीर विषाद, भरत पूछ सके न कुछ संवाद। उभय और सुहर्म में पुलिनाकार, बीच में पथ का प्रवाह प्रसार। बढ़ चला निःशब्द सा रथपोत, था तरंगित मानसिक भी स्रोत। उच्च थी गृहराज दोनों ओर, निकट था जिसका न ओर न छोर। राजमार्ग वितान सा था व्योम, छत्र सा ऊपर उदित था सोम। क्या यही साकेत है जगदीश, थी जिसे अलका झुकाती शीश। क्या हुए वे नित्य के आनंद, शांति या अवसन्नता यह मंद। है न क्रय विक्रय न यातायात, प्राणहीन पड़ा पुरी का गात। सुन नहीं पड़ती कहीं कुछ बात, सत्य ही क्या तब नहीं है तात। आज क्या साकेत के सब लोग, सांग कर अपने अखिल उद्योग। शांत हो बैठे सहज ही श्रांत, दिखते हैं किंतु क्यों उद्भ्रांत। सब कला गृह शिक्षणालय बंद, छात्र क्यों फिरते नहीं स्वच्छंद। हो रहे बालक बंधे से कीर, बाल्य ही में वृद्ध सम गंभीर। झिमिट आते हैं जहाँ जो लोग, प्रकट कर कोई अकथ अभियोग। मौन रहते हैं खड़े बेचैन, सिर झुकाकर फिर उठाते हैं। चाहते थे जन करें आक्षेप, दिखते थे पर भरत निर्लेप। देख उनका मुख समक्ष समोह, भूल जाते थे सभी विद्रोह। ये गगन चुंबित महाप्रासाद, मौन साधे हैं खड़े सविषाद। शिल्प कौशल के सजीव प्रमाण, साप से किसके हुए पाषाण। आ खड़े हैं मेटने को आधि, आत्मचिंतन रत अचल ससमाधि। किरण चूड़ गवाक्ष लोचन मीच, प्राण से ब्रह्मांड में निज खींच। सूत मागध बंदी याचक भृत्य, दीख पड़ते हैं न करते कृत्य। एक प्रहरी ही सतर्क विशेष, व्यक्त करते हैं अशुभ उन्मेष। आ गए सहसा उठा यह नाद, बढ़ गया अवरोध तक संवाद। रथ रुका उतरे उभय अविलंब, ले सचिव सिद्धार्थ कर अवलंब। हो गए तुम जीर्ण ऐसे तात, मैं सुनूंगा क्या भयानक बात। मुंह छुपा सचिवांक में तत्काल, हो गए चुप भरत आंसू डाल। सचिव उनको एक बार बिलोक, ले चले आंसू किसी विधि रोक। मैं कहूँ तुमसे भयानक बात, राज्य भोगो तुम जयी कुल जात। भरत को क्यों ज्ञात था वह भेद, तदपि बोले वे सशंक सखेद। तात कैसे हैं सचिव की उक्ति, पा चुके वे विश्व बाधा मुक्ति। पर कहाँ हैं इस समय नरनाथ। सचिव फिर बोले उठाकर हाथ,
सब रहस्य जहाँ छिपे हैं रम्य, योगियों का भी वहाँ क्या गम्य। किंतु उनके पुत्र हैं हम लोग, मार्ग दिखलाओ मिले शुभ योग। मार्ग है शत्रुघ्न दुर्गम सत्य, तुम रहो उनके यथार्थ अपत्य। आ गया शुद्धांत का था द्वार, एक पद था देहली के पार। हा पितः सहसा चिहुक चित्कार, गिर पड़े सुकुमार भरत कुमार। के कई बढ़ मंथरा के साथ, फेरने उन पर लगी झट हाथ। रह गए शत्रुघ्न मानो मूक, कंठरोधक थे हृदय की हुक। देर में निकली गिरा हा अम्ब, आज हम सबके कहाँ अवलंब। देखने को तात शून्य निकेत, क्या बुलाए हम गए साकेत। सिहर कर गिरते हुए से कांप, बैठ हुए नीचे गए मुंह ढांप। वत्स स्वामी तो गए उस ठौर, लौटना होगा न जिससे और। कौन था हमसे अधिक हा शोक, वे गए जिसके लिए उस लोक। हृदय आशंका हुई क्या ठीक, हो गई आशा अशेष अलीक। मैं स्वयं प्रतिघातिनी हूँ हाय, जीव जीवन मृत्यु का व्यवसाय। हा अमर भी मृत्यु करगत जीव, मुक्त होकर भी अधीन अतीव। किंतु साधारण न था वह व्यक्ति, अतुल भी जिसकी अलौकिक शक्ति। जीर्ण तुमको जान सहसा तात, कर गया क्या काल यह अपघात। तो धरा धन हो भले ही ध्वस्त, आज हो जाओ तनिक आश्वस्त। हम करेंगे काल से संग्राम, हैं कहाँ अग्रज हमारे राम। हैं कहाँ वे सजल घन समश्याम, बन न था हा किंतु वह था धाम। बन गए वे अनुज सीता युक्त, बन गए बोले भरत भययुक्त। तो संभालेगा हमें अब कौन, यों अनाश्रित रह सका कब कौन। आर्ज का औदास्य यह अवलोक, सहम सा मेरा गया पितृशोक। अनुज ठहरो मैं लगा दूं होड़, रह सकें यदि आर्ज हमको छोड़। जाएं वे इस गेह से ही रूठ, यह असंभव झूठ निश्चय झूठ। हंस रही है यह मंथरा क्यों घूर, री अभागिन दूर हो तू दूर। भेद है इसमें निहित कुछ गूढ़, माँ कहो मैं हो रहा हूँ मूढ़। वत्स मेरा भी इसी में सार, जो किया कर लूं उसे स्वीकार। साक्षी हो अनपेक्ष मेरे अर्थ, सत्य कर दे सर्व सहन समर्थ। तो सुनो यह क्यों हुआ परिणाम, प्रभु गए सुरधाम वन को राम। मांग मैंने ही लिया कुलकेतु, राज सिंहासन तुम्हारे हेतु। हा हतोष में हुए भरत हतबोध, हूँ कहा शत्रुघ्न ने सक्रोध। ओठ कांटा और पटका पैर, किंतु लेता वीर किससे बैर। के कई चिल्ला उठी सोनमात, सब करे मेरा महा अपवाद। किंतु उठ ओ भरत मेरा प्यार, चाहता है एक तेरा प्यार। राज्य कर उठ वत्स मेरे बाल, मैं नरक भोगूं भले चिरकाल। दंड दे मैंने किया यदि पाप, दे रही हूं शक्ति वह मैं आप। दंड ओहो दंड कैसा दंड, पर कहाँ उद्दंड ऐसा दंड। घोर नरकालन चिरंतन चंड, किंतु वह तो है यहाँ हिमखंड। चंडी सुनकर ही जिसे सातंक, चुभ उठे 100 बिच्छुओं के डंक। दंड क्या उस दुष्टता का स्वल्प, हे तुषानल तो कमल दल तल्प। जी द्विरस ने हम सभी को मार, कठिन तेरा उचित न्याय विचार। मृत्यु उसमें तो सहज ही मुक्ति, भोग तू निज भावना की भुक्ति। धन्य तेरा क्षुधित पुत्र स्नेह, खा गया जो भून का पतिदेह। ग्रास करके अब मुझे हो तृप्त, और नाचे निज दुराशय दृप्त। चुप अरे चुप कई का स्नेह, जान पाया तू न निस्संदेह। पर वही यह वत्स तुझमें व्याप्त, छोड़ता है राजपद भी प्राप्त। सब करे मेरा महा अपवाद, किंतु तू तो न कर हाय प्रमाद। हो गए थे देव जीवन मुक्त, उचित था जाना न ऋण संयुक्त। ले लिया इस हेतु वर युग लभ्य, उचित मानेंगे इसे सब सभ्य। क्या लिया बस है यही सब शल्य, किंतु मेरा भी यही वात्सल्य। सब बजाती हैं सुतों के गात्र, किंतु देती हैं डिठोना मात्र। नील से मुंह पोत मेरा सर्व, कर रही वात्सल्य का तू गर्व। खरमंगा वाहन वही अनुरूप, देख लें सब है यही वह भूप। राज्य क्यों मां, राज्य केवल राज्य, न्याय धर्म स्नेह तीनों त्याज्य। सब करें अब से भरत से भीति, राजमाता केकई की नीति। स्वार्थ ही ध्रुव धर्म हो सब ठौर, क्यों न मां भाई न बाप न और। आज मैं हूँ कोसलाधिप धन्य, गा विरुद्ध गा कौन मुझसा अन्य। कौन हा मुझसा पतित अतिताप, हो गया बरही जिसे अभिशाप। तू अड़ी थी राज्य ही के अर्थ, तो न था तेरा तनय असमर्थ।
और भू पर था न कौशल मात्र। छत्रभागी है कहीं भी छात्र, क्षत्रियों के चाप कोटि समक्ष। लोक में है कौन दुर्गम लक्ष्य, था न किस फल का तुझे अधिकार। सुत न था मैं एक, हम थे चार। राज सुख है बलि पुरुष का भोग, मूल्य जिसका प्राण का विनियोग। स्वार्थनी तू कर सकेगी त्याग, राज्य में घर से लगी हा आग। स्वप्न किसका देखते हैं लोग, जो तजे लोकार्थ निद्रा योग। किंतु करके दूसरे का होम, पान करना चाहती तू सोम। हाय ऐसी तो न थी यह बुद्धि, क्या हुई तेरे हृदय की शुद्धि। और से करते हुए छल पाप, हम छले जाते प्रथम ही आप। सूर्य कुल में यह कलंक कठोर, निरख तू तो तनिक नभ की ओर। देख तेरी उग्र यह अनिरीति, खस पड़े नक्षत्र ये न सभीति। भरत जीवन का सभी उत्साह, हो गया ठंडा यहाँ तक आह। ये गगन के चंद्रमणि मय हार, जान पड़ते हैं ज्वलित अंगार। कौन समझेगा भरत का भाव, जब करे माँ आप यों प्रस्ताव। री हुआ तुझको न कुछ संकोच, तू बनी जननी की हननी सोच। इष्ट तुझसे दृप्त शासन नीति, और मुझको लोक सेवा प्रीति। वेन होता योग्य जिसका जात, जड़ भरत जननी वही विख्यात। व्यर्थ आशा व्यर्थ यह संसार, रो दिया हो मौन राजकुमार। थे भरे घन से खड़े शत्रुघ्न, बरस अब मानो पड़े शत्रुघ्न। तुम यहाँ थे हाय सोदरवर्य, और यह होता रहा आश्चर्य। वे तुम्हारे भुज भुजंग विशाल, क्या यहाँ कीलित हुए उस काल। राज्य को यदि हम बना लें भोग, तो बनेगा वह प्रजा का रोग। फिर कहूँ मैं क्यों न उठकर ओह, आज मेरा धर्म राजद्रोह। विजय में बल और गौरव सिद्धि, क्षत्रियों के धर्म धन की वृद्धि। राज्य में दायित्व का ही भार, सब प्रजा का वह व्यवस्थागार। बहु प्रलोभन हो किसी के हेतु, तो उचित है क्रांति का ही केतु। दूर हो ममता विषमता मोह, आज मेरा धर्म राजद्रोह। त्याग से भी कठिन जिसकी प्राप्ति, स्वार्थ की यदि हो उसी में व्याप्ति। छोड़ दूं तो क्यों न मैं भी छोह, आज मेरा धर्म राजद्रोह। दो अभिषिप्त दंड मुझको अम्ब, न्याय ही शत्रुघ्न का अवलंब। मैं तुम्हारा राज्य शासन भार, कर नहीं सकता यथा स्वीकार। मानते थे सब जिसे निज शक्ति, बन गई अब राज भक्ति विरक्ति। हा अराजक भाव जो था पाप, कर दिया है पुण्य तुमने आप। राजपद ही क्यों न अब हट जाए, लोभ मद का मूल ही कट जाए। कर सके कोई न दर्प न दंभ, सब जगत में हो नया आरंभ। विगत हो नरपति रहे नर मात्र, और जो जिस कार्य के हो पात्र। वे रहें उस पर समान नियुक्त, सब जिए ज्यों एक ही कुलभुक्त। अनुज उस राजत्व का हो अंत, हंत जिस पर के कई के दंत। किंतु राजे राम राज्य नितांत, विश्व के विद्रोह करके शांत। रघु भगीरथ सगर राज्य किरीट, के कई का सुत भरत में ढीठ। यदि छूं तो पाप कर गल जाए, या वही अनुताप से जल जाए। तात राज्य नहीं किसी का वित्त, वह उन्हीं के सौख्य शांति निमित्त। स्वबलि देते हैं उसे जो पात्र, नियत शासक लोक सेवक मात्र। आर्य छाती फट रही है हाय, राज्य भी अब तो बना व्यवसाय। हम उसे लें बेच कर भी धर्म, अतुल कुछ में आज ऐसा कर्म। भ्रातृ निष्कासन पिता का घात, हो चुके दो दो जहां उत्पात। और दो हों मातृवध गृहदाह, बस यही इस चित्त की अब चाह। पूर्ण हो दुर्दृष्ट तेरी तुष्टि, वीर ने मारी हृदय पर मुष्टि। उठ भरत ने धर लिया झट हाथ, और वे बोले व्यथा के साथ। हाय मारो में किसे है तात, मृत्यु निष्कृति हो जिसे है तात। छोड़ दो इसको इसी पर वीर, आर्य जननी ओर आओ धीर। युगल कंठों से निकल अविलंब, अजिर में गूंजी गिरा हा अम्ब। शोक ने ली अफर आज डकार, वत्स हम्बा कर उठे डिडगार। सहन कर मानो व्यथा की चोट, हृदय के टुकड़े उड़े सस्फोट। तुम कहाँ हो अम्ब दीना अम्ब, पति विहीना पुत्रहीना अम्ब। भरत अपराधी भरत है प्राप्त, दो उसे आदेश अपना आप्त। आज माँ मुझसा अधम है कौन, मुँह न देखो पर न हो तुम मौन। प्राप्त है यह राज्यहारी चोर, दूर से षड्यंत्रकारी घोर। आ गया मैं गृह कलह का मूल, दंड दो पर दो पदों की धूल। झूठ यह सब झूठ तू निष्पाप, साक्षिणी तेरी यहाँ मैं आप। भरत में अभिसंधि का हो गंध,
तो मुझे निज राम की सौगंध। के कई सुन लो बहन यह नाद, ओह कितना हर्ष और विषाद। पूर्ण महिषी का हुआ उत्संग, जा गिरा सबरी शरार्थ कुरंग। वत्स रे आजा जुड़ा यह अंक, भानुकुल के निष्कलंक मयंक। मिल गया मेरा मुझे तू राम, तू वही है भिन्न केवल नाम। एक सुहृदय और एक सुगात्र, एक सोने के बने दो पात्र। अग्रजानुज मात्र का है भेद, पुत्र मेरे करन मन में खेद। केकई ने कर भरत का मोह, क्या किया ऐसा बड़ा विद्रोह। भर गई फिर आज मेरी गोद, आ मुझे दे राम का सा मोद। किंतु बेटा हो गई कुछ देर, सो गए हैं देव ये मुंह फेर। हो गई है हृदय की गति भग्न, तदपि अब भी स्नेह में है मग्न। देख लो हे नाथ लो परितोष, जननियों के जात हैं निर्दोष। नाव में निरप किंतु पांव पसार, सुप्त थे भव सिंधु के परपार। हा पिता यूं हो रहे हो सुप्त, क्या हुई चेतना चिरलुप्त। जिस अभागे के लिए यह कांड, आ गया वह भरत सना का भांड। शास्ति दो पाओ अहो आरोग्य, मैं नहीं हूं यों अभाषण योग्य। त्याज्य भी यह नीच है नरराज, हो न अंतिम वचन वंचित आज। राज्य तुमको दे गए नरराज, सुत जलांजलि दो उन्हें तुम आज। दे तुम्हें क्या वत्स मेरा प्यार, लो तुम्ही अंत्येष्टि का अधिकार। राज्य हा वह राज्य बनकर काल, भरत के पीछे पड़ा विकराल। यह अराजक उग्र आज नितांत, प्राण लेकर भी न होगा शांत। वत्स धीरे कठिनता के साथ, सो सके हैं छटपटा कर नाथ। हो न जावे शांति उनकी भंग, धर्म पालो धीरता के संग। संगिनी इस देह की मैं नित्य, साक्षी हैं ध्रुव धरणी अनिलादित्य। सुत तुम्हारे भाव ये अभिभक्त, मैं स्वयं उन पर करूंगी व्यक्त। हाय मत मारो मुझे इस भांति, माँ जियो मैं जी सकूं जिस भांति। मैं सहन के अर्थ ही मन मार, वहन करता हूँ स्वजीवन भार। मैं जीऊं लोकापवाद निमित्त, तब न होगा तनिक प्रायश्चित। तुम सभी त्यागो मुझे यदि हाय, तो मरूं मैं भी न क्यों निरुपाय। आर्य को तो मुंह दिखाने योग्य, रख मुझे ओ भाग्य के फल भोग्य। शोक से अति आर्त अनुज समेत, भरत यों का हो गए हतचेत। लौटता हो ज्यों हृदय पर सांप, सभे कौशल्या सुमित्रा कांप। हाय करने लगी उपचार, व्यजन सिंचन परस और पुकार। भ्रातृयुग संभले नयन निज खोल, पर सके मुंह से न वे कुछ बोल। देख सुत हठ और वंश अरिष्ट, कह न माए भी सकी निज इष्ट। आ गए तब तक तपोव्रत निष्ठ, राजकुल के गुरु वरिष्ठ वशिष्ठ। प्राप्त कर उनके पदों की ओट, रो पड़े युगबंध उनमें लोट। क्या हुआ गुरुदेव यह अनिवार्य, वत्स अनुपम लोक शिक्षण कार्य। त्याग का संचय प्रणय का पर्व, सफल मेरा सूरज कुलगुरु गर्व। किंतु मुझ पर आज सारी सृष्टि, कर रही मानो घृणा की वृष्टि। देव देखूं मैं किधर किस भांति, भरत तुम आकुल न हो इस भांति। वत्स देखो तुम पिता की ओर, सत्य भी सबसा अकंप कठोर। और उनका प्रेम ओघ अभग्न, वे स्वयं जिसमें हुए चिरमग्न। और देखो भ्रातृवर की ओर, त्याग का जिसके न ओर न छोर। अतुल जिसकी पुण्य पितर प्रीति, स्वकुल मर्यादा विनय नय नीति। और उस अग्रज बधू की ओर, वत्स देखो तुम निहार निहोर। हाँ जिसे वे गहन कंटक शूल, बन गए गृहवाटिका के फूल। और देखो उस अनुज की ओर, आह वह लक्ष्मण ने कैसा घोर। वह विकट व्रत और दृढ़ भक्ति, एक में सबकी अटल अनुरक्ति। और देखो इस अनुज की ओर, हो रहा जो शोक मग्न विभोर। आज जो सबसे अधिक उद्भ्रांत, सुमन सम हिमवाष्प भाराक्रांत। वत्स देखो जननियों की ओर, आज जिनकी भोग निशि का भोर। हाय भगवन क्यों हमारा नाम, अब हमें इस लोक में क्या काम। भूमि पर हम आज केवल भार, क्यों सहे संसार हाहाकार। क्यों अनाथों की यहाँ हो भीड़, जीव जग उड़ जाए अब निज नीड़। देवियों ऐसा नहीं वैधव्य, भाव भव में कौन वैसा भव्य। धन्य वह अनुराग निर्गत राग, और सुचिता का अपूर्व सुहाग। अग्निमय है अब तुम्हारा नाम, दग्ध हो जिसमें स्वयं सब काम। सहमरण के धर्म से भी ज्येष्ठ, आयु भर स्वामी स्मरण है श्रेष्ठ।
तुम जियो अपना वही व्रत पाल। धर्म की बल बुद्धि हो चिरकाल, सहन कर जीना कठिन है देवी, सहज मरना एक दिन है देवी। भरत देखो आप अपनी ओर, निज हृदय सागर गंभीर हिलोर। पूर्ण है अगणित वहाँ गुण रत्न, अमर भी जिनके लिए कृत यत्न। भरत भावा मित्र पिए जन जाग, मोह विष्ठा के कई का भाग। वत्स मेरी ओर देखो ओह, मैं सगदगद हूँ यद्यपि निर्मोह। रो रहे हो तुम परंतु विनीत, गा रहे हैं सुर तुम्हारे गीत। प्राप्त अपने आप ही यह राज्य, कर दिया तृणतुल्य तुमने त्याज्य। मति यहाँ शत्रुघ्न मेरी मौन, तुम की लक्ष्मण अधिक सुकृति कौन। अब उठो है वत्स धीरज धार, बैठते हैं वीर क्या थकार। शत्रु सरसम तुम सहो यह शोक, सतत कर्म क्षेत्र है नरलोक। कर पिता का मृत्यु कृत अपत्य, लोक क्रमागत गोत्र जीवन सत्य। मरण है अवकाश जीवन कार्य, कह रहा हूं आप मैं आचार्य। व्याप्त हैं तुम में पिता के प्राण, शोक छोड़ो सूर पाओ त्राण। हम रुके क्यों चल रही है सांस, गति न बिगड़े दे नियति भी आस। विघ्न तो है मार्ग के कुशकांस, फंस न जावे इस हृदय में फांस। तात जीवन गीत सुनकर काल, नाचता है आप देकर ताल। सुगति होती है तभी यह प्राप्त, प्रलय में भी लय रहे निज व्याप्त। उठ खड़े हो निज पदों पर आज, धैर्य धारें स्वजन और समाज। वीर देखो उस प्रजा की ओर, चाहती है जो कृपा की कोर। सांत्वना में शोक की वह रात, कट चली होने लगी फिर प्रात। दूर बोला ताम्रचूड़ गंभीर, क्रूर भी है काल निर्झर नीर। अरुण पूर्व उतार तारक हार, मलिन सा सित शून्य अंबरधार। प्रकृति रंजनहीन दीन अजस्त्र, प्रकृति विधवा थी भरे हिम अस्त्र। आज नरपति का महासंस्कार, उमड़ने दो शोक पारावार। हे महायात्रा यही इस हेतु, फहरने दो आज सौ सौ केतु। घहरने दो सघन दुदुम्भी घोर, सूचना हो जाए चारों ओर। सुकृतियों के जन्म में भवभुक्ति, और उनकी मृत्यु में शुभ मुक्ति। अश्व गज रथ हों सुसज्जित सर्व, आज है सुरधाम यात्रा पर्व। सम्मिलित हों स्वजन सैन्य समाज, बस यही अंतिम विदा है आज। सूत मागध वंदी आदि अभीत, गा उठें जीवन विजय के गीत। तुच्छ कर निरप मृत्यु पक्ष समक्ष, पा गए हैं आज अपना लक्ष्य। राजगृह की वहनी बाहर जोड़, कर उठे द्विज होम आहुति छोड़। कुल पुरोहित और कुल आचार्य, भरत युद्ध करने लगे सब कार्य। सब बना था शिव समाधि समान, था शिवालय तुल्य शिवी का यान। और जिनसे था बहन संबंध, थे भरत के भव्य भद्र स्कंध। बज रहे थे झांझ झालर शंख, पा गया जय घोष अगणित पंख। भाव गदगद हो रहे थे लोग, गा रहे थे रो रहे थे लोग। बरसता था नेत्र नीर नितांत, मार्ग रजकण थे प्रथम ही शांत। पांवों पर बीच में शवयान, उभय और मनुष्य पंक्ति महान। आज पैदल थे सभी सत्पात्र, वाहनों पर नृप समादर मात्र। शेष दर्शन कर सभक्ति सयत्न, जन लुटाते थे वसन धन रत्न। आ गया सब संग सरयू तीर, करुण गदगद था सहज ही नीर। आप सरिता बीच वेणी खोल, कर रही थी कल विलाप विलोल। अगर चंदन की चिता थी सेज, राज शव था सुप्त संयत तेज। सरस कर भूतल बरस एकांत, क्षितिज पर मानो शरद घन शांत। फिर प्रदक्षिण प्रणति जय जयकार, साम गान समेत शुचि संस्कार। बरसता था घृत तथा कर्पूर, सूर्य पर था एक लघु घन दूर। जाग कर ज्वाला उठी तत्काल, बिंब पानी में पड़ा सुविशाल। फिर प्रदक्षिणा कर तथा कर जोड़, रो उठे यूं भरत धीरज छोड़। तात यह क्या देखता हूँ आज, जा रहे हो तुम कहाँ नरराज। देव ठहरो हो न अंतर्धान, चाहिए मुझको न वे वरदान। इस अधम की बाट तो कुछ देर, देखते तुम काल कारण हेर। बन गए हैं आर्ज तुम परलोक, कौन समझे आज मेरा शोक। स्वर्ग क्या अपवर्ग पाओ तात, पर बता जाओ मुझे यह बात। राज्य संग तुम्हें कहाँ से हाय, दे सकूंगा आर्ज को अनुपाय। आज तुम नरराज प्रश्नातीत, ये प्रजाजन ही कहें नई नीत। धन किसी का जो हरे क्रम भोग्य, दंड क्या उसके लिए है योग्य। आह मेरी जय न बोलो हार, इस चिता ही में बहुत अंगार। था तुम्हें अभिषेक जिनका मान्य, हैं कहाँ वे धीर वीर वदान्य।
वन चलो सब पंच मेरे साथ, हैं वहीं सबके प्रकृति नरनाथ। राज्य पालें राम जनक पराए, राम का प्रतिनिधि भरत बन जाए। निज प्रजा परिवार पालन भार, यदि न आर्ज करें स्वयं स्वीकार। तो चुनो तुम अन्य निज नरपाल, जो किसी माँ का जना हो लाल। व्यर्थ हो यदि भरत का उद्योग, तो करें इतनी कृपा सब लोग। इस पिता ही की चिता के पास, मुझ अगति को भी मिले चिरवास। साथ ही आनंद और विषाद, जय भरत जय राम जय जय नाद। लौटते थे पर भरत गतिहीन, पितृचिता के पाद तल में लीन। दे रहे थे धैर्य लोग सराह, विकल थे सब किंतु आप कराह। भरत बोले गुरु भरत हो शांत, जनक वर के जात वर कुल कांत। कर चुके हो मृत जनक संस्कार, हत जननियों का करो उपचार। भेजियो पितृवन उन्हें सस्नेह, पुत्र इनको ले चलो अब गेह। बोले फिर मुनियों चिता की ओर हाथ कर, देखो सब लोग आहा क्या ही आधिपत्य है। त्याग दिया आप अजनंदन ने एक साथ, पुत्र हेतु प्राण सत्य करण अपत्य है। पा लिया है सत्य शिव सुंदर सा पूर्ण लक्ष्य, इष्ट हम सबको इसी का अनुगत्य है। सत्य है स्वयं ही शिव राम सत्य सुंदर हैं, सत्य काम सत्य और राम नाम सत्य है। कंठ कंठ गा उठा शून्य शून्य छा उठा, सत्य काम सत्य है राम नाम सत्य है।